मगर इस वाले मतलब लड़की को देखो आप, मतलब मजाक मजाक में ना भाई साहब ने पीट ही दिया, एकदम खत्म कर दिया। देखो आप। Yeah, I had a really good time. Me too. Babe? देख रहे हो ना, मजाक मजाक में धो दिया। लेकिन ऐसा पता है आप लोगों को, मतलब ऐसा ये क्यों किया? अरे ये मतलब जितना शॉपिंग का जितना भी पैसा होता है शॉपिंग में, मतलब जितना मतलब इन्वेस्ट करती है ना शॉपिंग में, उसका सारा गुस्सा ये लौंडा ना मतलब ऐसे निकाल रहा है।